قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العلي العظيم. جناب صابر علی صاحب کے جو اس جلسے کے منیدر ہیں اور جناب قاری محمد محمد علی صاحب دعوت فرما رہے ہیں, اس کے علاوہ دیگر بزرگان جہاں تشریف فرما ہے اس کے لیے کہ سب کے نام میرے ذہن میں نہیں لے سب میں گرامی نہیں لے سکتا, لیکن جتنے بھی ہمارے بزرگ جہاں تشریف فرما اسٹیج کے اوپر ہمارے سامنے جو ہمارے بزرگ ہمارے دوست ہیں, بہرحال سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. بے انتہا ضروری اور اہم یہ جلسہ ہے کیونکہ جیسا کہ مقررین نے بہترین تقریریں دی ہیں, بڑی خوبصورت تقریریں جانے مانا کہ اس وقت آج اسلام جو ہے وہ دہشت گردی سے منسوخ کیا جا رہا ہے اور مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے وہ دہشت گرد ہیں, یہاں تک کہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ قرآن مجید سے جہاد کی آیتوں کو ہٹا دیا. یہ مطالبہ ہے, مطالبہ ہے کہ قرآن مجید سے جہاد کی آیتوں کو ہٹا دیا جائے کیونکہ جہاد کی آیتیں معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ دہشت گردی کی تعلیم مسلمان ہوتے ہیں, اس کے ذریعے سے مسلمان جو ہے وہ دوسروں کے گلے کاٹتا ہے, انہیں جہاد کی عادتوں کو ہٹا دیا جاتا ہے اور اسلام کو جو ہے وہ دہشت گردی سے منسوخ کیا جاتا ہے. اسلامی آتنکواد اور مسلمان دہشت گرد, ان ناموں سے میڈیا جو ہے وہ یاد کرتا ہے. انتہا افسوس کی بات ہے کہ اسلام جو امن کا مذہب ہے, اسلام جو شانتی کا مذہب ہے, اسلام کہ جس کو بھیجنے والا ارحم الراحمین ہے اور جس کا پھیلانے والا رحمت للعالمین ہے, اسلام دین رحمت ہے, اسلام دین انسانیت ہے, آج بعض نادان مولویوں اور بعض نادان مسلمانوں کی وجہ سے یہ دین جو ہے وہ تام ہو گیا اور آج اس کو دہشت گردی سے منسوخ کر دیا گیا. آپ دیکھا ہوگا سنا ہوگا دو تین سال پہلے کی بات ہے کہ ایک عیسائی پادری نے اعلان کیا کہ وہ قرآن مجید کو چلائے گا, قرآن مجید کو چلائے گا. جب اس سے پوچھا گیا کہ تم قرآن کو کیوں چلا رہے تو اس نے کہا اسی قرآن کو پڑھ کر مسلمان دہشت گرد بنتا ہے, یہی تو جملے تھے. کیوں چلا رہے ہو کہا کہ احتجاج میں چلا رہا, پروٹیسٹ میں چلا رہا, پروٹیسٹ میں چلا رہا, تو پروٹیسٹ کہا اسی قرآن مجید کو پڑھ کر مسلمان دہشت گرد بنتا ہے, جس کے جواب میں نے کہا تھا میرے جملے بتائیے آپ تک پہنچے کہ نہیں پہنچے, اسی زمانے میں اس کا جواب دیا تھا کہ بڑی غلط فہمی میں ہے یہ عیسائی پادری, بڑی غلط فہمی میں ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو پڑھ کر دہشت گرد دہشت گرد بنتا ہے. تو میں کرتا ہوں کہ اگر کسی نے پڑھ لیا اس کو تو امن پسند تو ہو سکتا ہے وہ دہشت گرد کی, اگر دہشت گرد ہو تو قرآن پڑھا ہوتا اور واقعی پڑھا ہوتا تو دہشت گرد نہ ہو سکے وہ آتنکوادی نہ ہو. میں نے اپنے چچا آنر کے ساری صاحب سے یہ واقعہ سنا ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں, بہت اہم واقعہ ہے میں پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے. وہ لندن میں تھے تو ایک ہندو پنڈت ان کو ملا, ہندو پنڈت ملا, اس نے اپنا واقعہ بیان کیا, اس نے بہت بہت دلچسپ بھی ہے اور بہت سبق آموز بھی ہے کیونکہ واقعہ بیان کیا اس نے کہ وہ کہیں کسی جگہ پر تھا, پتہ نہیں کسی ملک میں جا رہا تھا, دہشت گردوں نے اس کی بس کو گھیر لیا, دہشت گردوں نے بس کو گھیر لیا اور اس کے بعد ایک ایک کر کے سب کو وہ اتارنے لگے اور شرط یہ رکھی کہ جو قرآن مجید کی ایک آیت میں تلاوت کر دے گا تو ہم اس کو چھوڑ دیں گے, جس کا یہ ثبوت ہوگا کہ مسلمان ہو, کیونکہ کوئی بھی کہہ دے گا میں مسلمان ہوں مجھے چھوڑ دو, میں مسلمان چھوڑ دوں تو شرط نہیں لگائی کہ اگر تم مسلمان ہو تو قرآن کی ایک آیت کی تلاوت کرو, ہم سمجھ جائیں گے تم مسلمان, تم کو ہم چھوڑ دیں. اب لوگ نیچے اترتے رہے اور وہ قرآن جس کو جو بھی آیت جائز تھی وہ اٹھتا رہا چھوڑتے رہے. اب سب دیکھ رہے ہیں پنڈت جی کیا کریں گے, یہ پنڈت جی کیا کریں گے. پنڈت جی بھی اترے اور کچھ زبان سے ادا کیا اور سیدھے چلے گئے.
सीधे चले गए और कुरान से पहले निकल गए। बाद में उन्होंने पूछा कि आप क्या कुरान को आयत याद है? कहते मुझे वो याद है। सुनिए और से सुनिए, मुझे तो कोई कुरान की आयत याद नहीं। क्या फिर आपने क्या कहा? क्या मैंने संस्कृत के श्लोक पढ़ा तो चला के वो उसको कुरान की आयत समझ रहे थे। यानी दहशतगर्द उसका नाम है, ये भी नहीं जानता कि कुरान है क्या। कुरान पढ़ के क्या दहशत करेगा? कुरान पढ़ा होता तो दहशतगर्द होते ही नहीं। तो कुरान मजीद में अम्र की तालीम है, अम्र की तालीम। इसलिए मैं करना चाहता हूँ, ये बहुत जरूरी जुमले हैं, तो करना चाहता हूँ। हमारे जवानी माशाल्लाह यहाँ पर मौजूद है कि जो कहा जाता है कि जिहाद की आयतें निकाल दी जाए, मैं चैलेंज के साथ, उससे बेहतर उलमा यहाँ मौजूद है, बेहतर कुरान के आलिम यहाँ मौजूद है, मैं चैलेंज के साथ ये बात कह रहा हूँ, चैलेंज कर, पूरे कुरान मजीद में जितनी भी जिहाद की आयतें हैं, कहीं कुरान ने ये नहीं कहा है कि किसी पर हमला करो। पूरे चैलेंज के साथ है, कहीं नहीं कहा है कि किसी पर हमला कर दो, किसी को मार दो, किसी को खत्म कर दो, किसी को लूट लो, कहीं कब्जा कर लो। पूरे कुरान में किसी आयत में कहीं नहीं मिलेगा। क्या मिलेगा? जिहाद क्या है? जिहाद क्या है? मैंने कहा पूरे चैलेंज और दावे के साथ ही जुड़े हैं कि कुरान में क्या है। अगर तुम पर अटैक हो, अगर तुम पर हमला हो, तो अब तुम अपना डिफेंस करो, तुम अपना दिफा करो। तो कुरान मजीद में पूरी तवज्जो रहे, कुरान मजीद में ऑफेंसिव जिहाद नहीं है, डिफेंसिव जिहाद है। दिफा का हुक्म है, हमले का हुक्म नहीं है, दिफा का हुक्म है। अगर तुम पर हमला और हमला करे तो तुम अपना दिफा करो। तो अब जो ये लोग कहते हैं कि साहब हमको जो है कहा जाए हमारे खिलाफ जिहाद की आयतें हैं, हमारे खिलाफ जिहाद की आयतें हैं, यार इन आयतों को हटा दिया जाए, तो मैं करता हूं कि कुरान मजीद में हम जितनी भी जिहाद की आयतें हैं वो हमला आवरों के खिलाफ है। अरे नहीं, बहुत ताजुब बात है जो कहना चाहता हूँ, जितनी आयतें हैं वो हमला करने वालों के खिलाफ हैं। हमला कर, हमला करे तो डिफेंस करो, हमला हो तो डिफेंस करो। तो जो कह रहा है कि हमारे खिलाफ है, कोई खुद अपने को हमला आवर तसव्वुर कर रहा है, खुद अपने को हमला आवर मान रहा है, तस्लीम कर रहा है, क्योंकि कुरान किसी पर हमले का हुक्म नहीं है, डिफेंस का हुक्म है। और यहां तक है कि देखो जब हमला हो तो दिफा करो, और हमला करने वाला जैसे ही सुलह के लिए हाथ फैलाए फौरन सुलह कर दो। इस्लाम सुलह का मजहब है, इस्लाम हम का मजहब है, इस्लाम शांति का मजहब नहीं। दूसरी दलील, बेहतरीन दलील है कुरान मजीद की, और माशाल्लाह तमाम उलमा ने इसी फरमाया है। कुरान मजीद की आयत क्या है? इंदा फतह न लगा फतहम मुबीना, बहुत मशहूर है। ए रसूल, हमने आपको खुली ही फतह दे दी, हमने आपको खुली ही कामयाबी दे दी। ये आयत करीमा कब नाजिल हुई है? आयत करीमा कब नाजिल थी? क्या बद्र के मौके पर, क्या उहद के मौके पर, क्या खंदक के मौके पर, क्या हुनैन के मौके पर, क्या किसी जंग जीतने पर? अरे नहीं, बहुत तवज्जो, बहुत तवज्जो। जंग बदर में आपको मालूम ही है कि कुफर की ताकत बहुत थी, 1000 लोहे में डूबे हुए, और मुसलमानों की तादाद खुद 313 थी, जिनमें चंद के पास तलवारें थी, चंद के पास नैजे थे, वरना खजूर की लकड़ियां भी लिए थे, सवारियां नहीं थी उनके पास कि सवार होकर जंग कर सके, इंतहाई कमजोर ताकत थी मुसलमानों की जाहिरी तौर पर। उसके बाद मुसलमानों को फतह हुई, मगर कुरान ने फतह की सनद नहीं दी। बहुत तवज्जो चाहूंगा, कुरान मजीद ने फतह की सनद नहीं दी। मैदान उहद में शुरू में फतह हुई, बाद में शिकस्त हुई, दोबारा फिर फतह हुई, लेकिन फिर भी कुरान ने फतह की सनद नहीं।
खैबर के किले को जबरदस्त किला था उसको फतह किया, मगर फतेह की सनद फतह की सनद कुरान नहीं दी। जंग हुनैन में फतह हुई, फतह की सनद नहीं मिली। बड़ी बड़ी जंगे रसूलुल्लाह ने जीती और इंतहाई नाम वाफिक हालात में जीती, मगर कुरान ने फतह की और कामयाबी को और विक्ट्री की सनद नहीं दी। विक्ट्री की सनद कब मिली इस्लाम को, रसूल को फतह की सनद कब मिली है? जब सुलह हुदैबिया में सुलह के कागज पर दस्तखत हुई, जब सुलह हुदैबिया में सुलह के कागज पर दस्तखत हुई, उस वक्त कुरान ने सनद दी, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, ए रसूल हमने आपको खुली हुई फतह दे दी। इसका मतलब यह है कि जंगों में जीतना इस्लाम की फतह नहीं है, बल्कि हम जब कायम हो जाना इस्लाम की फतह है, हो जाना इस्लाम की फतह है, अब हो जाना इस्लाम की फतह है। यह है इस्लाम का खुलासा, यह इस्लाम की तालीमात का खुलासा। जंग नहीं है, अमन है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिलआलमीन, हमने आलमीन के लिए आपको रहमत बनाया है। यहाँ के ऊपर एक दो मिनट लेना चाहता हूँ। एक अजीब खसूसियत है, हुजूर सरवर कायनात मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अजीब खसूसियत है। उलमा तशरीफ फरमाए पूरे कुरान मजीद में रसूलुल्लाह के लिए या रसूलल्लाह इस्तेमाल हुआ या बासा इस्तेमाल हुआ। الذي بعث في الأميين رسولا منهم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا، ये लफ्ज अरसला है, ये लफ्ज बासा है। दूसरे अंबिया के लिए कुरान मजीद में हमको लफ्ज जाला मिलेगा, जनाब आदम के लिए इन्नी जाहिलुन फिल अर्ज खलीफा, इन्नी जाहिलुन फिल अर्ज खलीफा लफ्ज जाला, जनाब आदम के लिए या जनाब दाऊद के लिए, या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफतन फिल अर्ज, जनाब दाऊद के लफ्ज जाला, जनाब ईसा के लिए इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब व जअलनी नबिया लफ्ज जाला, जनाब ईसा खुद अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। व जअलनी नबिया जनाब इब्राहिम के लिए इन्नी जालो का लिन्नास इमामा, अरे तवज्जो रहे, इन्नी जालो का लिन्नास इमामा लफ्ज जाला इस्तेमाल हुआ, मगर रसूलुल्लाह के लिए इन मानों में कहीं भी लफ्ज जाला इस्तेमाल नहीं हुआ है, कहीं इस्तेमाल नहीं हुआ। या लफ्ज बासा है या लफ्ज अरसला है, क्या फर्क है मानो में, क्या फर्क है? जाला के मानी है बनाना, जाला के मानी है बनाना, और बासा और सला के मानी है भेजना। जाला के मानी है बनाना और बासा और सला के मानी है भेजना। जो चीज नहीं होती है वो बनाई जाती है, जो चीज पहले से मौजूद होती है वो भेजी जाती है। इसका मतलब यह है कि किसी बारगाह में बहसियत नबी मौजूद थे जहां से भेजे जा रहे हैं। बबार सल्लाह का हमने भेजा, बहसियत नबी कहीं से कहीं पर मौजूद थे किसी बारगाह में जहां से भेजे जा रहे हैं। जाड़ा के मानी बनाना, बसा सला के मानी भेजना, बस यही फर्क है और अंबिया में और हमारे इस आखिरी नबी में, कि वो पैदा होकर नबी बने थे, ये नबी बनकर पैदा हो गए। लिहाजा अब दो तरह के पोस्टर आप देखते होंगे, एक पोस्टर में लिखा होता है मीलाद मुस्तफा और एक पोस्टर में लिखा होता है मीलाद नबी। जो ये अकीदा रखते हैं कि 40 बरस के सिर में नबी बने वो मीलाद मुस्तफा करते हैं, और जो कहते हैं पैदाइशी नबी है क्या मीलाद नबी होता है? नबी बनकर पैदा हुए हैं, पैदा होकर नबी नहीं बने। यह है खसूसियत हुजूर सरवर कायनात मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप एक बात के जल्दी से, क्योंकि जाहिर है कि अगरचे मौत की पाबंदी मुझ पर नहीं लगाई गई, मगर खुद मैं अपने को पाबंद समझता हूँ। तो अब एक वाक्य मशहूर जो है सरासे कि दीन जो
अल्लाह ने सनद दी है कि आप आलमीन के लिए रहमत हैं, हुजूर गुजर रहे हैं। मशहूर वाक्य है, आपने जरूर सुना होगा, जो कहा जाता है कि इस्लाम तलवार के जोर से फैला और जबरदस्ती फैला और रसूलुल्लाह के एक हाथ में तलवार रहती थी, एक हाथ में कुरान मजीद, उसके खिलाफ ये वाक्य जो है तारीख में दर्ज है कि आप तशरीफ ले जा रहे हैं एक बहुत बूढ़ी खातून और वो एक भारी मश्क लिए हुए अपने कंधे पर, पुराने जमाने में जब पानी ज़खीरा करने के लिए चमड़े के बड़े बड़े थैले बनाए जाते थे जिसको मश्क कहा जाता है, आज भी आपको पुराने देहातों देहातों में सब मश्क मिल जाएगी। वो अपने पुष्प बजाते हुए जा रही थी, बूढ़ी औरत थी, कमर झुकी हुई उसकी, चला नहीं जा रहा था। रसूलुल्लाह और साहब कराम साथ साथ थे, जैसे रसूलुल्लाह ने उसको देखा आप दौड़ कर आगे बढ़े और उसकी मश्क उसके कंधे से उठाकर अपने कंधे पर रखी। असहाबे किराम दौड़े कि अल्लाह के रसूल हमें इजाज़त दीजिए, हम उठा लेंगे, हमें इजाज़त दीजिए, हम उठा लेंगे। रसूलुल्लाह ने फरमाया नहीं दीदी, मैं ले जाऊँगा, मैं खुद ले जाऊँगा। उस खातून से कहा कि भाई आप बताइए आप कहाँ रहती हैं, उसने अपना घर बताया। वो आगे आगे औरत बूढ़ी औरत, पीछे पीछे अल्लाह के रसूल मश्क उठाए भारी मश्क। जब अपने दरवाजे पर पहुंची तो उसने कहा ये जवान अभी मश्क मुझे दे दो, मेरा घर आ गया। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया नहीं नहीं बहुत भारी, आप ये बताइए घर में कहाँ रहती हैं, तो वहाँ तक पहुँचाऊँगा। वो जगह उसने बताई, रसूलुल्लाह ने मश्क वहाँ पर रख दी। उसके बाद वो रसूलुल्लाह जाने लगे, वो ना रसूलुल्लाह उसको पहचानते ना रसूलुल्लाह को पहचानती थी, कोई वाकिफियत नहीं थी। उसने कहा कि ए जवान तुमने मेरी ये खिदमत की, तो मेरे पास कोई रकम नहीं है, कोई पैसे वैसे नहीं है, तो मैं मंजूरी के तौर पर तुम्हें दूँ, हाँ बतौर शुक्रिया तुम्हें बहुत नेक मशवरा देना चाहता, एक नेक मशवरा तुम्हारी भलाई के लिए देना चाहता। रसूल ने फरमाया बिल्कुल बिल्कुल, फरमाइए क्या कहना चाहते हो। क्या देखो हमारे इलाके में एक बहुत बड़ा जादूगर आ गया है, बहुत बड़ा जादूगर आ गया, इतना बड़ा जादूगर है कि जिस पर वो जादू करता है वो उसका गिरगिदा हो जाता है और अपना दीन धर्म मजहब छोड़ देता है और उसका धर्म अपना मजहब त्याग देता है, बड़ा उसका जादू है। लिहाजा उससे उसके करीब न जाना, उसका नाम है मोहम्मद, उस जादूगर का नाम है मोहम्मद, उसके करीब न जाना तुम, देखो वरना वो भी तुम पर जादू कर देगा अपना और तुम भी अपना बाप दादा की मदद छोड़ सकते। तो रसूल ने फरमाया कि आपके इस मशवरे पर अमल करना मेरे लिए मुमकिन नहीं है। ओ खातून बिगड़ गई, कहने का भाई इतना नेक मशवरा तुम्हारी भलाई के लिए दे रहा हूं और तुम करो मुमकिन नहीं है। क्या कैसे मुमकिन नहीं है? क्या जिस मोहम्मद से दूर जाने का आप मशवरा दे रही है वो मोहम्मद तो खुद मैं ही हूं। ये सुनता था वो सकते में आ गई, मजबूत हो गई, तुम ही मोहम्मद हो, तुम ही मोहम्मद हो, कहा मैं ही मोहम्मद हूं। और उसके जुमले सुन लीजिए, वो जो कहते हैं तलवार के जोर से इस्लाम फैला, उसके जुमले सुने, वो कहती है कि मेरे रिश्तेदार देख रहे थे कि मुझसे मश्क नहीं उठ रही है मगर कोई मदद के लिए नहीं आया, मेरे कबीले वाले देख रहे थे कि मुझे सहमत हो रही है मगर कोई मदद के लिए नहीं आया, मगर तू तो फौरन आ गई, न ये पूछा मुझसे कि मैंने तुम्हारा कलिमा पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, मुसलमान हूं या नहीं हूं, तुमने फौरन बगैर पूछे हुए मेरी मदद की, अब मुझे पता चला कि तुम्हारा जादू क्या है, अब मुझे मालूम हुआ कि तुम्हारा जादू क्या है, तुम्हारा जादू तुम्हारा अखलाक है, तुम्हारा जादू तुम्हारा किरदार है। बस यही सूफिया निगरान की भी तालीम और यही उनका भी जादू है, अपने किरदार के जरिए से, अपने अखलाक के जरिए से उन्होंने, अपने हुस्न अखलाक के जरिए से उन्होंने दीन को फैलाया है। इसीलिए महबूब इलाही का कौल, मैं यहाँ के ऊपर हजरत निजामुद्दीन औलिया की जिनकी बारगाह में यहाँ पर जो देखी उनसे बस सुबह उनका कौल है, मैं लिख के आया लाया हूँ, उसमें लिखा है कि न किसी को तलवार के जरिए मुसलमान बनाया जा सकता है। हजरत महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया इरशाद फरमा रहे हैं कि न किसी को तलवार के जोर पर मुसलमान बनाया जा सकता है, न जबानी तरतीब से मुसलमान बनाया जा सकता है। अगर किसी को मुसलमान बनाना है तो किरदार के जोर पर बनाओ, किरदार के जोर पर, किरदार तलवार दबा से ज्यादा मुअसर होता है, इसमें मखनातीसी कशिश होती है किरदार कि जिस तरह से मखनातीस लोहे को अपनी तरफ खींच लेता है इसी तरह से किरदार गैरों को अपनी तरफ खींच लेता है।
लिहाजा अपने किरदार में मकदसी सिफत पैदा करो ताकि दूसरों के इंतखाब में भी इंकलाब बरपा हो जाएगा और उनके अमल में भी इंकलाब बरपा हो जाएगा। और दूसरा बड़ा कीमती जुमला पहले खुद अपने को मुसलमान बनाओ फिर किसी दूसरे को मुसलमान बनाओ। महबूब भाई साहब तो हम ये तो देख लेंगे हम खुद भी मुसलमान है या नहीं है फिर दूसरे को हम मुसलमान बनाए। अब एक पता नहीं लतीफा है कि माफिया है, एक पठान साहब ने किसी से उनकी लड़ाई होगी पठान की तो उनको तो खूब गुस्से वक्त होते हैं मजबूर उनका गुस्सा है तो उन्हीं ने उसको अपने पटक दिया उठा के सीने में चढ़ गए कल कलमा पढ़ कर उससे कहकर पढ़ कर। अब दूसरे लोग जमा हो गए उन्होंने सबसे कहा कि अरे इसके जान में जाने के लिए कह दो जो कह रहे हैं जरूरी थोड़ी है मान ही लो तो। अच्छा उसने कह दिया अच्छा था पठान साहब कलमा पढ़ाई मुझे कलमा बताइए मैं कलमा पढ़ने में तैयार हूँ। जैसे उसने कहा सीने से उतर के टहल गए लोगों ने कहा भाई तो कलमा पढ़ने के लिए तैयार था वो तो कह रहा है कलमा पढ़ाई कहा मुझे खुद याद होता तो बताता तो यही फरमान है महबूब भाई पहले अपने को खालिस मुसलमान बनाओ फिर दूसरे को इस्लाम की दावत दो फिर दूसरे को इस्लाम की दावत दो। ये है और वाकयात है आप देखें। हाँ इस पर ये बात हुई कि भाई तसव्वुफ कहाँ से बना मुश्तक कहाँ से अभी गुफ्तगू बहुत बड़ी इसमें बहसें हैं कि मुश्तक कहाँ से तसव्वुफ कहाँ सूफ से मुश्तक है या काहे से मुश्तक है। तो यहाँ पर शेख बुअली रुतबानी उनका एक औरत में पेश करना चाहता हूँ उन्होंने फरमाया इस बहसों में न पढ़ो कि तसव्वुफ कहाँ से मुश्तक है बस यूँ समझो कि जो सारे मामला में साफ हो वही सूफी शरीयत भी है तरीकत भी है और हकीकत भी है। इस पर बड़ी बड़ी किताबें लिखी गई हैं बड़ी बड़ी बहसें की गई है शरीयत और तरीकत और हकीकत। लेकिन यहाँ के ऊपर भी एक मशहूर सूफी का और कहना चाहता हूँ के इरशादात नबवी का नाम है शरीयत। इरशादात नबवी का नाम है शरीयत अफाल नबवी का नाम है तरीकत अफाल नबवी का नाम है तरीकत और अहवाल नबवी का नाम है हकीकत। जो नबी का जाहिरी और बातनी तौर पर पहरा हो वो शरीयत पर भी अमल कर रहा है तरीकत पर भी अमल कर रहा है हकीकत के दर्जे में ये फौल है। इसी तरह से कोई मशहूर कौल हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह कि जिसमें तीन सिफतें पाई जाती हों वो इस हकीकत को जान लेगा अल्लाह उसे दो सकता है कि सखावत दरिया की तरह हो शफ़क़त सूरज की तरह से हो खाक सारी जमीन की तरह से। और आपने इत्तेहाद की बेहतरीन मिसाल दी है ख्वाजा गरीब नवाज ने इत्तेहाद की बेहतरीन मिसाल दी है कि आपने फरमाया कि आंखें दो होती हैं मगर बीनाई एक होती है। आपने इरशाद फरमाया आंखें दो हैं मगर बीनाई एक होती है। ये नहीं होता एक आंख कुछ देख रही हो दूसरी आंख कुछ देख रही हो दोनों मिलती हैं तब इंसान को बीनाई मिलती है। तो जिस तरह से आंखें मुतहद हैं उसी तरह से मुसलमानों को मुतहद होना चाहिए उसी तरह से सूफियों के मानने वालों को मुतहद होना चाहिए। इंशाअल्लाह 25 बजे का ऐलान हुआ पहली मरतबा तारीख में ये कॉन्फ्रेंस हो रही है वहाँ पर तमाम सूफी उलमा भी और शिया उलमा भी उनको किताब दी लखनऊ में और इंशाअल्लाह बहुत भारी तादाद वहाँ पर लोग जमा होंगे इंशाअल्लाह और ये तारीफी इंशाअल्लाह ये कॉन्फ्रेंस होगी। आप यहाँ के तमाम हजरात जो हैं उनको भी हम दावत देते हैं कि उसमें कॉन्फ्रेंस में जो 25 को लखनऊ में मुनद होगी उस पर आप हजरात जरूर शिरकत फरमाएँ। एक बजे तमाम दोनों के बाद शुरू हो जाएगी आप तमाम हजरात को दावत है। अब मैं आखिरी तौर के ऊपर आखिरी जुमलों के तौर पर मैंने जो ख्वाजा गरीब नवाज के चंद जुमले हैं
ये हीर जुमले नहीं बल्कि हीरे जवाहरात हैं, बेशकीमत मोती हैं, बेशकीमत मोती हैं, जवाहरात हैं ये, इनकी कदर होना चाहिए आज भी। जो आपने इरशाद फरमाया कि एक दरवेश के लिए क्या बातें जरूरी हैं, एक सूफी के लिए क्या बातें जरूरी हैं, आपने इरशाद फरमाया कि उसमें नौ बातें पाई जाना जरूरी है, नौ बातें पाई जाना जरूरी है। वो दौलत कमाने से बचता है, अब गरीब नवाज कह रहे हैं कि जो दौलत कमाने से बचता हो, किसी से कभी उसने उधार न लिया, दूसरी सिफत यह है। तीसरी सिफत यह है कि अगर सात पापों से भी हो तो किसी से तस्करा न करेगा। तीसरी सिफत मेरी बयान फरमाई दुर्वेश सूफी की, अगर सात पापों से भी हो तब भी किसी को वो मदद के लिए न बुलाए और किसी से मदद न मांगे, किसी को कभी बद्दुआ न दे। ख्वाजा गरीब नवाज फरमाते हैं कि कभी किसी को बद्दुआ न दे, अगर कोई उसे बहुत ज्यादा तकलीफ भी पहुंचा रहा हो तब भी बारगाह इलाही में कहे कि पालने वाले इसको नेक अमल की तौफीक, उसको नेक हिदायत कर, बद्दुआ न दे। ये इरशाद फरमा रहे हैं बद्दुआ न दे। अगर बेहतरीन कपड़ा बेहतरीन खाना मयसर हो तो उसको दूसरे दिन के लिए बाकी न रखो, जो बचे वो बांट दो, जो बचे वो गरीबों में बांट दो, कम बोलो। ये हम लोगों के लिए भी है, कम बोलो और जो भी बोलो नाप तोल कर बोलो। ज्यादा रोजा दिन रोजा रात में इबादत। और आखिरी जुमला बहुत तवज्जो है कि इरशाद फरमाया कि अगर तुमसे कोई गलती हो जाए तो उस गलती को अपनी तरफ मंसूख करो, किसी और दूसरे पर अद्दा न रख दो, उस गलती को अपनी तरफ मंसूख करो, अल्लाह की बारगाह में तौबा मांगो कि तुमसे गलती हुई है। बहुत तवज्जो है, कोई गलती हो जाए तो अपनी तरफ मंसूख करो और तौबा मांगो अल्लाह से, और कोई नेक अमल हो जाए तो उस पर गुरूर न करना बल्कि समझना कि मोहम्मद और आले मोहम्मद के तुफैल में हुआ है, ये अल्लाह की रहमत के नतीजे में हुआ, अल्लाह का शुक्र अदा करो। ये है तालीमात सूफिया, इनकी आज भी जरूरत है, अगर दुनिया में अमन कायम करना है तो इन तालीमात को पढ़ना होगा, हमको दुनिया तक पहुंचाना होगा इसको, और बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है कि असली इस्लाम क्या और हकीकी इस्लाम क्या है। बस आखिरी दो जुमले करना चाहता हूँ, दो मिनट के अंदर इंशाल्लाह बात करेंगे, मुकम्मल हो जाएगी, दो मिनट से ज़्यादा नहीं देखेंगे। मैंने कहा जिहाद पर गुफ्तगू हुई, मैं जिहाद की डिफिनीशन पेश करना चाहता हूँ सिर्फ दो मिनट के अंदर। जिहाद है क्या चीज? जिहाद मारना नहीं है किसी को, जिहाद किसी को कत्ल करना नहीं है, जिहाद किसी को लूटना नहीं है, जिहाद किसी को खत्म करना नहीं है। जिहाद क्या चीज है? किसी ने अंधेरे में एक चराग जला दिया, मैं तो समझता एक जुमला भी मेरा जाया नहीं होगा। किसी ने अंधेरे में शमा भी जला दी, किसी ने अंधेरे में शमा भी जला दी, एक चराग भी जला दिया, ये भी इस्लाम में जिहाद है अंधेरे के खिलाफ। ये भी इस्लाम में जिहाद है अंधेरे के खिलाफ। अगर कहीं कोई स्कूल नहीं था, कोई मदरसा नहीं था, किसी ने वहां मदरसा और स्कूल खोल दिया, ये भी इस्लाम में जिहाद है जिहालत के खिलाफ। ये भी इस्लाम में जिहाद है जिहालत के खिलाफ। एक माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है, इस्लाम में उसे जिहाद का सवाब मिल रहा है। एक मजदूर मजदूरी के लिए निकल रहा है, एक मजदूर मजदूरी के लिए निकल रहा है, रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया अल कान तो ले आया रही कल मुजाहिद फी सबीलिल्लाह, इसको हर हर कदम पर जिहाद का सवाब मिल रहा है, इसको हर हर कदम पर जिहाद का सवाब मिल रहा है। किसी को मारना जिहाद नहीं है, किसी मरते हुए मरीज को अपना खून देकर उसकी जान बचा लेना जिहाद है, जिंदगी लेना जिहाद नहीं, दूसरे को जिंदगी देना जिहाद, देना जिहाद है, लूटना जिहाद नहीं, करीबों को अपनी मार से मदद करना जिहाद है।
ये है असली जिहाद, ये है हकीकी जिहाद, ये है हकीकी इस्लाम, जो सूफिया इकराम के जरिए से अहले बैत मुसलमान के जरिए से दुनिया तक पहुंचा है। बस आखिरी जुमले अर्ज करना चाहता हूँ, जरूर हो सकता है किसी को बुरा लग जाए, लेकिन बहुत बड़ी हकीकत है कि जितने भी दहशतगर्द हैं, जितने भी दहशतगर्द अब तक पकड़े गए हैं, जितने भी आतंकवादी अब तक पकड़े गए हैं, गिरफ्तार हुए, अल्हम्दुलिल्लाह उनमें न तो कोई अहले बैत का मानने वाला आज तक मिला, न सूफिया इकराम का कोई मानने वाला। इसका मतलब है कि जो इन दरों पर आ जाते हैं वो दहशत गर्दी से महफूज हो जाते हैं। सूफिया इकराम दहशत गर्दी खुद ब खुद खत्म हो जाती है। बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं दूसरे जो हमको होना चाहिए ताकि असली पैगाम इस्लाम, असली इस्लाम क्या है वो दुनिया तक पहुंचे, वो इस्लाम ना पहुंचे जो अमरीकी इस्लाम है, वो इस्लाम पहुंचे जो मोहम्मदी इस्लाम है, जो इस्लाम नबवी है वो दुनिया तक पहुंचे, और यही जस्तों के जरिए से इंशाल्लाह पहुंच सकता है। नहीं है।